क्या तुमने कभी सोचा हमें जमाई यानी कि उबासी, हाँ वही जिसमें तुम गला फाड़ फाड़ के चिल्लाते हो, वो हमें आती क्यों है? तो सुनो, हमारा दिमाग लगातार काम करता रहता है और लगातार काम कर करके ये गर्म हो जाता है। अब दिमाग कोई पानी की बोतल तो है नहीं जिसे तुमने निकाला और फ्रिज में ठूंस दिया। तो दिमाग को ठंडा होने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है और उसी ऑक्सीजन की कमी पूरी करने के लिए दिमाग तुमसे ऐसी हरकतें करवाता है जैसे वो करवा के गई थी। और तुमसे पूरा नागिन डांस करवाने के बाद दिमाग वापस अपने काम पर लग जाता है। और एक मजे की बात, ये एक साइकोलॉजिकल बीमारी है। मतलब अगर तुम्हारे सामने वाला लेगा तो तुम भी लोगे। उबासी, हर जगह डबल मीनिंग। जा स्क्रॉल कर अब चल।